हेलो। खांसी के 3 टाइप्स होते हैं, एक्यूट, सब एक्यूट एंड क्रॉनिक। एक्यूट मतलब ये जो खांसी 2 से 3 वीक तक मैक्स रहती है उसे एक्यूट कफ कहते हैं। यूजुअली वायरल इन्फेक्शंस या आपने कहीं कुछ ठंडा पानी पी लिया, कोल्ड ड्रिंक्स या कुछ ऑयली खा लिया है, या आपको कहीं पोलन या डस्ट से कोई प्रॉब्लम हो गई है तो यह एक्यूट खांसी हो सकती है। यूजुअली सेल्फ हीलिंग होती है, कभी कभार दवाई भी लेनी पड़ती है। सब एक्यूट, यदि आपको 4 से 6 वीक तक यदि खांसी है तो इसे सब एक्यूट कह सकते हैं। यह यूजुअली चेस्ट इन्फेक्शन या ब्रोंकाइटिस में होती है। अस्थमा में भी यह खांसी कभी कभी जा सकती है, सो बी केयरफुल। थर्ड एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज क्रॉनिक कफ। इट इज़ वेरी कॉमन। इट ऑलवेज सजेस्ट कि आपको यहाँ पे इन्फेक्शन है, आइदर टीबी होगा, अस्थमा होगा या फिर पल्मोनरी कोई कंजेशन वहाँ पर होगी, कभी कभी कैंसर भी होता है।